हमने पहली एक्टिविटी में गिनती पढ़ी थी। आप सभी को गिनती पढ़नी आई? हाँ जी बोलो। 5 तक सभी को गिनती याद हो गई? अब हम क्या करेंगे? अब हम पढ़ेंगे कविता, जिसमें गिनती के बारे में कविता है। आप सभी मेरी कविता सुनोगे, ध्यान से सुनना। इधर देखो, कविता शुरू करेंगे हम। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। पीछे नहीं पढ़ना, सुनो, सुनने आपने। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। बोल मेरी गुड़िया ए, बोल मेरी गुड़िया ए। खा ले के, खा ले के। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। बोल मेरी गुड़िया दो, बोल मेरी गुड़िया दो। हाथ दो, हाथ दो, हाथ दो। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। बोल मेरी गुड़िया 3, बोल मेरी गुड़िया 3। बजा ले बीन, बजा ले बीन। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। ध्यान से देखो इधर। बोल मेरी गुड़िया 4, बोल मेरी गुड़िया 4। खा ले अनार, खा ले अनार। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। बोल मेरी गुड़िया 5, बोल मेरी गुड़िया 5। अब तू नाच, अब तू, इधर देखो, अब तू नाच, अब तू नाच। आप सभी को कविता पढ़कर मजा आया? अच्छी लगी कविता? आप सभी मेरे पीछे बोलोगे? ओके, जैसे मैं करूंगी वैसे ही आपने करना है। ओके जी, सभी बोलो। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। बोल मेरी गुड़िया ए, बोल मेरी गुड़िया ए। खा ले के, खा ले के। जैस्मिन तुम भी करो। खा ले के। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। कुछ ही बोलना है। बोल मेरी गुड़िया 2, बोल मेरी गुड़िया 2, बोल मेरी गुड़िया 2। हाथ दो, हाथ दो। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। बोल मेरी गुड़िया 3, ऊंची बोलो। बोल मेरी गुड़िया 3। बजा ले बीन, करो ऐसे। बजा लो बीन, बजा ले बीन। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। बोल मेरी गुड़िया 4, बोल मेरी गुड़िया 4। खा ले अनार, खा ले अनार। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। ऊंची बोलो। मैं अपनी गुड़िया को गिनती सिखाऊंगी। बोल मेरी गुड़िया 5, बोल मेरी गुड़िया 5। अब तू नाच, सभी नाचो। अब तू नाच, अब तू नाच। कविता पढ़कर मजा आया? चलो। हाँ जी बच्चों, कविता पढ़कर